अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हसीब अहमद आपसे मुखातिब हूँ। आपको वेलकम करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल फ़र्स्ट एड फार्मेसी पे। आज की अपनी इस वीडियो में मैं रिव्यू करूँगा केरोफ सिरप का। इसके आज हम फ़वाइद के बारे में जानेंगे, इसके नुकसानात या साइड इफ़ेक्ट्स क्या देखने में मिल सकते हैं, तरीका इस्तेमाल क्या है और किन किन कंडीशंस में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मैं आज दूँगा। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ देखना पसंद करते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। ब्रांड नेम है जिसका केरोफ, जिसको बना रहा है वीडा फार्मा। अगर हम इसकी कीमत की बात कर लें तो तकरीबन 360 रुपये में आपको 120 ml के पैक में ये पाकिस्तानी मार्केट से मिल जाता है। अभी अगर बात की जाए इसकी कंपोजिशन की तो इसके अंदर मौजूद है आईवी लीफ एक्सट्रैक्ट। आईवी लीफ जो है बेसिकली एक कुदरती पत्ता होता है जिसकी एक्सट्रैक्ट निकाल के इन्होंने ये सिरप बनाया होता है। अभी अगर बात की जाए कि किन कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जा रहा होता है तो ये आपको खांसी से आराम देता है। इसके अलावा आपकी बलगम को पतला करके ख़ारिज करने में मदद देता है, जिसकी वजह से फिर आपको सांस लेने में आसानी पैदा होती है। खांसी की वजूहात जो है वो मुख्तलिफ हो सकती हैं। उसकी वजह जो है ब्रोंकाइटिस हो सकता है, नमूनिया उसकी वजह हो सकता है, या इसके अलावा बाज़ू का जो है एज़मा वाले पेशेंट्स भी होते हैं, उनमें भी जो है खांसी के मसाइल जो है आए रोज़ देखने को मिलते हैं। तो इस तरह की तमाम कंडीशन में खांसी के लिए इसका इस्तेमाल करवाया जा रहा होता है। अभी अगर बात की जाए इसके साइड इफ़ेक्ट्स या नुकसानात के बारे में तो ज़्यादा इसके साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह नहीं देखने को मिलते, लेकिन अगर आप इससे एलर्जिक हों तो स्किन के ऊपर आपकी कोई एलर्जीज़ वगैरह देखने को मिल सकती हैं। अब बात कर लेते हैं इसके तरीका इस्तेमाल या डोजेज के बारे में। तो 1 साल से लेकर 5 साल के बच्चों में 2.5 ml 3 दफ़ा दिया जाता है, यानी 2.5 ml आधा चाय वाला चम्मच बनता है। इसके अलावा 6 साल से लेकर 10 साल के बच्चों में 5 ml 1 चाय वाला चम्मच दिन में 3 मरतबा। इसके अलावा जो एडल्ट्स हैं उनमें इसका इस्तेमाल 5 या 7.5 ml जो है दिन में 3 मरतबा दिया जाता है, यानी 1 चाय का चम्मच या खाने वाला जो चम्मच होता है वो दिन में 3 मरतबा इसका इस्तेमाल किया जाता है। या जिस तरह से आपके डॉक्टर्स आपको प्रिस्क्राइब करेंगे आपने वैसे ही इसका इस्तेमाल करना है। तो ये सारी डिटेल थी जी केरोफ सिरप के हवाले से। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। इससे रिलेटेड कोई सवाल हो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।